क्या आपकी भेड़ को सांस लेने में दिक्कत हो रही है? सांस फूलना, खांसी आना, नाक से पानी बहना, ये सभी श्वसन रोग के लक्षण हैं। भेड़ों में सांस नली की समस्या अक्सर संक्रमण, ठंडे या गर्म स्थान में अचानक बदलाव से या भीड़भाड़ वाले बाड़े से होती है। अगर भेड़ बार बार मुंह खोलकर सांस ले रही है या खांस रही है तो ध्यान दें। इलाज के लिए पशु को गर्म और सूखा स्थान दें। एंटीबायोटिक दवा जैसी वीडियो में आपको दिखाई दे रही है वेटनरी डॉक्टर की सहायता से लगवाएं। सूजन कम करने के लिए एंटी इन्फ्लामेटरी ड्रग्स दें और सबसे ज़रूरी है समय पर वैक्सीन करवाएं ताकि निमोनिया जैसी बीमारियों से बचा जा सके। दोस्तों, ऐसी रोचक जानकारी के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और लाइक करें तथा कमेंट करें। धन्यवाद।